होती है। मिलिए रोहन और गोलू से, बगीचे के सबसे बहादुर दोस्त। हर शाम रोहन बगीचे में गोलू के साथ खेलता था। वो उसे गाजर खिलाता, हंसता और मजे करता। एक दिन रोहन ने देखा कि झाड़ियों में कुछ हिल रहा है। वो एक सांप था जो धीरे धीरे गोलू की तरफ आ रहा था। रोहन डर गया, लेकिन उसने हिम्मत नहीं हारी। उसने एक लकड़ी उठाई और बहादुरी से सांप के सामने खड़ा हो गया। सांप ने फुंफकार मारी, लेकिन रोहन पीछे नहीं हटा। उसकी आंखों में आंसू थे, लेकिन वो डरा नहीं। उसकी हिम्मत देखकर सांप सरक कर चला गया। रोहन ने गोलू को कसकर गले लगा लिया। खुशी के आंसू उसकी आंखों से बह रहे थे। उस दिन रोहन ने सीखा कि सच्ची दोस्ती किसी भी डर को छोटा बना देती है।